दोस्तों, मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ मी कूल KM9 सेटअप बॉक्स, जो एक स्मार्ट सेटअप बॉक्स है जो आपकी नॉर्मल टीवी को स्मार्ट बना देगा। तो हम इसका बॉक्स खोल के आपको सब कुछ डिटेल में बता देंगे। ये है मेन सेटअप बॉक्स, इसके ऊपर लिखा है एंड्रॉइड टीवी और उसके आगे वो RGB लाइट है और उसके साइड में एक मेमोरी कार्ड स्लॉट है और USB 3.0, USB 2.0 और इसके पीछे पावर का पोर्ट है, एक HDMI केबल का और एक इंटरनेट पोर्ट और AV। उसको साइड में रखते हैं और बॉक्स में क्या है हम देखते हैं। ये है मेन उसका पावर एडाप्टर और ये HDMI केबल है और ये गूगल वॉइस असिस्टेंट रिमोट है जो कि गूगल असिस्टेंट को सपोर्ट करता है। अब हम मेन सेटअप बॉक्स के बारे में बात करते हैं। ये 3GB 32GB स्टोरेज के साथ आता है और इसके अंदर ब्लूटूथ 4.1 आता है। ये सेटअप बॉक्स एंड्रॉइड 8.1 ओरियो पे चलता है और अभी तक का स्मार्ट बिल्कुल एडवांस सेटअप बॉक्स है और इसकी बाकी डिटेल हम डिस्प्ले पर डाल देते हैं। ये हमने लगा दिया है सेटअप बॉक्स। देखते हैं इसके अंदर क्या है। ये है सेटिंग के अंदर ये लेटेस्ट वर्जन है इसका, अभी अपडेट मिला नहीं है। अब हम इसको ये रिमोट पे धूम 3 मूवी ये खुल गई है। धूम 3 मूवी रिमोट अच्छी तरह से वर्क करता है और ये सेटअप बॉक्स में जो एप्लीकेशन है वो प्ले स्टोर से डाउनलोड कैसे होती है वो मुझे भी मालूम नहीं है। इसमें जियो टीवी सपोर्ट नहीं करता, हम ऐसी ऐप से जो इसके अंदर सपोर्ट नहीं करती है। और इसका ये इंटरफेस हम एक वीडियो दिखाते हैं यूट्यूब पर, 4K वीडियो। इसकी साइज हम इस तरह से ये दिखता है।